Delhi Zoo is to remain closed until further notice as the scare of bird flu spreading beyond Delhi grow. Zoo Director Amitabh Agnihotri said not just biosecurity measures, but only once there is absolute confirmation that the virus has been contained will the zoo be opened. राष्ट्रीय स्तर पर सभी और जूज में पूरे देश में इसकी मॉनिटरिंग करने के लिए मेंबर सेक्रेटरी सेंट्रल जू अथॉरिटी की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई है जो पूरे देश में इस प्रकार के एवियन इन्फ्लुएंजा के अगर कोई भी प्रकरण आते हैं तो उनकी निगरानी करी जाएगी उस कमेटी के द्वारा। 3 ducks were found dead at the same spot in the deer park in the national capital on Wednesday, and 2 more migratory birds died on Thursday, raising suspicion that the deaths could have been caused by bird flu. और सारे बायोसिक्योरिटी मेजर्स हम ले रहे हैं ताकि इस बीमारी का फैलाव और रोका जा सके। बायोसिक्योरिटी मेजर्स से मतलब ये है कि पर्सनल हाइजीन और बाड़ों में जब काम करते हैं तो उस समय साफ सफाई और प्रॉपर प्रोटेक्टिव गियर का इस्तेमाल किया जाए ताकि ये बीमारी और नहीं फैले। अभी हम असेस कर रहे हैं, कुछ और सैंपल्स हमने भेजे हैं और एक बार सिचुएशन को हम असेस कर लें और जब हम ये सुनिश्चित हो जाएगा कि अब नियंत्रण हो गई है इसके वायरस के फैलाव पे, फिर चिड़ियाघर खोल दिया जाएगा। Globally, 856 cases of bird flu were reported in humans between 2003 and 2016. Of this, 455 died, reflecting the high mortality rate of the disease. इसका इंसान में रिपोर्टेड नहीं है इसका ट्रांसमिशन। बर्ड से ह्यूमंस में ये पर्टिकुलर वायरस जो है H5N8 जो पाया गया है वो भारत में रिपोर्टेड नहीं है, लेकिन फिर भी एहतियात ज़रूरी है और इसलिए सारे एहतियात हम बरत रहे हैं। हमारे लिए सुरक्षा पर्यटकों की और दूसरे एनिमल्स की सबसे इम्पॉर्टेंट है, इस वजह से वी आर टेकिंग ऑल प्रिकॉशन।